तो चलिए दोस्तों, अभी जो मैं इसका रिव्यू आपको देता हूँ, इसे कैसे यूज़ करना है वो भी आपको बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसका जो आगे का ये एल्यूमिनियम का है और ये जो है ये फाइबर का है, ठीक है। तो अभी जो है ये पूरा इसका क्या यूज़ है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर हम इसे घुमाएंगे, इस तरह से लूज़ करेंगे तो इस तरह का पोजीशन हमें देगा, यानी हम अपने मोबाइल को अच्छी तरह से किस तरह का भी हम पोजीशन में रख सकते हैं, ठीक है। तो अपन मोबाइल को एडजस्ट कर सकते हैं इस तरह से, और इसे हम टाइट करेंगे तो ये हम हमारा जो मोबाइल है बिल्कुल नहीं हिलेगा, पूरा फिक्स यहाँ पर बैठेगा, तो पूरा हिलेगा भी नहीं अपना मोबाइल। तो दोस्तों चलिए अभी हम बात करते हैं इसका, तो इसका क्या यूज़ है। तो अभी हम दोस्तों इसे लूज़ करने हैं, ठीक है। तो चलिए हम इसे लूज़ करते हैं। तो इस तरह से दोस्तों हम लूज़ करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर अब ये जो है इस तरह से घूमेगा, ठीक है। यानी दोस्तों ये जो है पूरा 360 घूमेगा, ठीक है। अपने मोबाइल को आप अच्छी पोजीशन में आप कौन सा भी व्यू दे सकते हैं। तो इसे हम टाइट करेंगे तो बिल्कुल नहीं हिलेगा। अभी देखते हैं इसका क्या यूज़ है, तो इसको भी हम लूज़ करके देखेंगे। तो लूज़ हो गया, इसके बाद हम देखेंगे तो इस तरह का ये पोजीशन में हिलता है, ठीक है। तो अपने मोबाइल को अच्छी तरह से हम पोजीशन दे सकते हैं कि इस तरह से हमें मोबाइल रखना है, ठीक है। तो इस तरह से हम कर सकते हैं इसे, और टाइट करेंगे, फिक्स करेंगे। इसे फिक्स करने के बाद ये बिल्कुल नहीं हिलेगा, हमारा मोबाइल नहीं गिरेगा, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इसका क्या यूज़ है हम बताते हैं आपको दोस्तों। इसे ये घूमेगा और यहाँ पर अगर हम इसे स्लोली घुमाएंगे, ठीक है, तो इसे हम घुमाएंगे तो ये ऊपर चला आएगा, ठीक है। तो धीरे धीरे या फिर आप इसे घुमा सकते हैं तो ये ऊपर चला जाएगा, इसकी हाइट बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो ये इसका आखिरी हाइट है। हम इसे लूज़ करेंगे तो ये नीचे फिर चला आएगा, ठीक है। और इसे हम टाइट करेंगे तो ये ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है, फिक्स रहेगा। और अभी हम इसे हाइट कैसे बढ़ानी है, हम इसे नीचे खींचेंगे इसका पैर, ठीक है, और इसे फिक्स करेंगे, ठीक है। तो ये जो ऊपर नहीं चला जाएगा। हम इसे लूज़ करेंगे, यानी इसका जो क्लिप है निकालेंगे और इसे नीचे खींचेंगे और इसकी हाइट बढ़ती जाएगी, और इसे हमें फिट करना है, इस तरह से टाइट करना है। इस उसी तरह से दूसरे का भी इस तरह खींचना है और इसे फिट करना है। इसको भी हम खींचेंगे और टाइट करेंगे। अब दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो हाइट है ये टोटल हाइट नहीं है, पूरा हाइट इसका नहीं है। तो आप देख सकते हैं इसका जो पैर है इस तरह से अब हाइट हमें मिल जाती है। तो दोस्तों इसका टोटल हाइट है 1300 mm है, और इसकी जो फोल्डेड हाइट है वो 500 mm है। और दोस्तों ये 2 kg तक ये कैपेसिटेड लोड ले सकता है। तो देख सकते हैं आप इसका जो पूरा हाइट आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो 1300 mm आपको यहाँ पर इसमें हाइट मिल जाती है। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक बबल दिखेगा। तो इसका क्या यूज़ मैं आपको बताता हूँ। अगर आप इसे सेंटर में ला के रखेंगे तो समझ लीजिए आपका मोबाइल जो है सही पोजीशन में बैठा है। इसे हम घुमाएंगे, ठीक है। घुमाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है बबल यहाँ पर सेंटर में है, इसका मतलब हमारा मोबाइल सही पोजीशन में अच्छी तरह से बैठा है। तो अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर जो है हम अपना मोबाइल होल्डर रखेंगे, तो यहाँ पर हम इसे निकालेंगे और आपको दिखाता हूँ इसे कैसे निकालना है। इस तरह से निकालेंगे और यहाँ पर आपको इसे घुमाना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक दिया हुआ है जिससे हम अपना मोबाइल होल्डर रख सकते हैं, इसको हम निकालेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमें मिलता है, ये इसमें ही रहता है ये। और इसे हम घुमाएंगे, ठीक है, मोबाइल होल्डर रखने के लिए। तो ये देखेंगे तो ये पूरा एल्यूमिनियम का है, ठीक है, ये एल्यूमिनियम का है। और यहाँ पर ये जो ब्लैक में है ये सब हमें फाइबर में मिल जाता है, ये भी फाइबर का है, और ये एल्यूमिनियम का है, और ये भी फाइबर का क्लिप है।